हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर अनिल डाबर ब्लॉग्स में। आप सभी का स्वागत है। आज हम आए हैं खेत पर सोयाबीन की फसल देखने और प्रकृति का मज़ा उठाने। तो देखिए, सब जगह हरियाली ही हरियाली दिख रही है, जो कि गर्मी में ऐसा हो जाता है जैसे बंजर इलाका हो, रेगिस्तान बन जाता है यहाँ पर, सिवाय पेड़ पौधों को छोड़कर, क्योंकि इधर पानी की थोड़ी समस्या है। बाकी बरसात के सीज़न में तो यहाँ पर ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग यहीं पर हो। आह, मोर के संगीत की आवाज़ तो आप तक आ ही गई होगी। बहुत ही शानदार जगह है। आप अगर जिस जगह रहते हैं वहाँ पर अगर आप वहाँ की खूबियाँ ढूंढते हैं तो वही आपके लिए स्वर्ग होता है, ये मेरा मानना है। ज़्यादा बड़ी बातें नहीं करते हुए बस इस व्लॉग को यहीं पर विराम देता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको थोड़ा बहुत अच्छा तो लगा ही होगा। धन्यवाद।